ભારતીય સુરક્ષા એજન્સીઓ મિલસા ડીઆરડીઓ અને સૈન્ય એજન્સીની રિસર્ચ એમ ડેવલપમેન્ટની ગુપ્તર માહિતીઓ પાકિસ્તાનની આઈએસઆઈને પહોંચાડતા જાસૂસને ગાંધીનગર શહેરી ક્રાઇમે ઝઘડિયામાંથી ઝડપી પાડ્યો ડીઆરડીઓ એચ ભારતીય મિસાઇલ સિસ્ટમ અને રિસર્ચ એન્ડ ડેવલપમેન્ટની દેશની સુરક્ષાની ગુપ્ત માહિતીઓ છ મહિનાથી પાકિસ્તાન આયેસેને પહોંચાડતા પાકિસ્તાની જાસૂસને ગાંધીનગર સીઆઈડી ક્રાઈમે ઝઘડિયાથી ઝડપી પાડ્યો હતો તે મૂળ બિહાર અને હાલ અંકલેશ્વર માર રહેતો હતો મિલિટરી ઇન્ટેલિજન્સ ઉધમપુર યુનિટના ઇનપુટ આધારે સીઆઈડી ક્રાઈમે ઓપરેશન પાર પાડ્યું હતું પ્રવીણ મિશ્રા પાકિસ્તાનની એજન્સીના એજન્ટ ના સોનલ ગર્ગ નામના ના ફેસબુક એકાઉન્ટમાં હની ટ્રેપમાં ફસાઈ મેસેજ અને વોટ્સએપમાં કોલિંગ થી ગુપ્તચર માહિતી આઈ ને મોકલતો હતો ભારતીય સુરક્ષા એજન્સીઓ એજન્સી ડેવલપમેન્ટની ગુપ્તચર માહિતીઓ પાકિસ્તાન ની આઈ એસ આઈ ને પોચાડતા જાસૂસ ને ગાંધીનગર સીઆઈડી ક્રાઇમે ઝઘડીયા માંથી દબોચી લીધો હતો ભરૂચ જિલ્લાના ઝઘડીયા ભારતીય સેનાની જાસૂસી કરનાર એક કંપનીનો જનરલ મેનેજર ઝડપાયો

કેમિકલ ફેક્ટરીમાં કામ કરતો હતો તાલીમ લઈને આવ્યો હતો અને અની ટ્રેપ માં ફસાયો હતો આ એકાઉન્ટ પાકિસ્તાનની જાસૂસી સંસ્થા આઈએસઆઈ નો હેન્ડલર ચલાવતો હતો આઈએસઆઈ ના હેન્ડલર દ્વારા આરોપી પ્રવીણ કુમાર મિશ્રા પાસેથી માહિતી માંગવામાં આવી હતી અને મહત્વપૂર્ણ બાબતોની જાસૂસી

सी एस एल सी डी क्राइम का ऑफिसर भरुष के पास अंकलेश्वर में एक इंडस्ट्री है उसमें सर्वेलेंस मॉन किया था और सर्वेलेंस के टाइम पे प्रवीण मिश्रा करके एक व्यक्ति मिले उनका मोबाइल फोन चेक किया था उस मोबाइल फोन पे जो इंफॉर्मेशन हमें मिली उस आधार पर हमने एक अफंट्स आई पी सी वन ट्वेंटी थ्री आई टी एक्ट का और कॉन्स्टी का रजिस्टर किया इसमें मुख्य जो माइक ये है पाकिस्तान का आई एस हैंडलर खुद का नाम सोनल गर्ग करके बता दी और वो आई बी एम चंडीगढ़ में काम करती ऐसे बोल के हनी ट्राप करने की कोशिश की और हनी ट्राप में प्रवीण मिश्रा ट्रैप हुए उसमें प्रवीण मिश्रा से इंडिया का जो डिफेंस रिलेटेड इस्टेब्लिशमेंट में काम करते हैं या अन्य जो प्राइवेट संस्था डिफेंस इस्टेब्लिशमेंट के लिए आ, जो स्पायर पार्ट्स एक तैयार करके देते हैं वैसे लोगों को टारगेट करते हैं उसमें प्रवीण भी है प्रवीण पहले हैदराबाद का एक संस्था में काम करते थे वो संस्था डी के साथ आ, काम करते थे डी को कुछ स्पायर पार्ट्स देते थे इसलिए प्रवीण मिश्रा को टारगेट किए थे प्रवीण मिश्रा से प्रवीण मिश्रा के साथ फेसबुक पे पहले गर्लफ्रेंड बनाने की कोशिश की उसके बाद अपने मोबाइल नंबर इंडियन मोबाइल फ़ोन यूज़ करती है व्हाट्सएप के लिए वो नंबर शेयर करके प्रवीण मिश्रा को एंटेज करके प्रवीण मिश्रा यहाँ तक गया तो उसकी शादी कर सकते हैं ऐसे पूछा भी है तो प्रवीण मिश्रा को एंटेज करके प्रवीण मिश्रा से इंडियन डिफेंस एस्टाबलिशमेंट रिलेटेड इन्फॉर्मेशन लेने की कोशिश की उसमें कुछ इन्फ, वाइटल इन्फॉर्मेशन प्रवीण मिश्रा ने शेयर भी किया इसके अलावा प्रवीण मिश्रा के अलावा और भी काफी जो संस्था का साथ जुड़ा हुआ अलग अलग संस्था का लोगों को भी टारगेट किया ऐसे हमारे पास इंफॉर्मेशन है उसके ऊपर भी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है और क्या उसने जानकारी दी थी प्रवीण मिश्रा बेसिकली एयरॉटिकल इंजीनियरिंग में कोर्स किया बैंगलोर में उसके बाद उनके इंटर्नशिप प्रोग्राम बैंगलोर में था उसके बाद हैदराबाद में एक संस्था में काम किया था वो संस्था डी के साथ काम कर रहे थे इसलिए प्रवीण मिश्रा को ये आई का हैंडलर ने हनी टॉप में टारगेट किया था डूरिंग द फेसबुक और जो व्हाट्सएप कम्युनिकेशन में हमें ये पता चला प्रेवीण मिश्रा ने कुछ डी आर डी ओ के ज़रिए बने हुए ड्रोन uh, के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन शेयर किया और उसके अलावा एक मालवेयर बेच के यहाँ का जो प्रवीण काम करता है उस ऑर्गेनाइजेशन का कंप्यूटर में भी लोड कराने के लिए कोशिश की उसने प्रवीण मिश्र लोड भी किया बट सिंस दैट ऑर्गेनाइजेशन इज ए प्राइवेट कंपनी और uh, उसके बाद uh, क्या माइपे भेजा हो गया हमें अभी तपास करना बाकी है अंकलेश्वर में सर क्या आ, करता था और कितने लोग अभी के रडार में अभी फिलहाल तो एक मिश्र को हमने अरेस्ट किए और इस नेटवर्क में कौन कौन है वो सब ऑफ इन्वेस्टिगेशन अभी इन्वेस्टिगेशन शुरू अभी भी हुई उसके बारे में अभी ज्यादा हम लोग डेवलप नहीं कर पाएंगे वेन वी गेट फर्दर डि करने लगे गुजरात में और पूरे देश में क्या इसके तार जुड़े हुए क्या

सर क्या हनी ट्रैप में जो फंसाया गया था क्या इसे धमकी क्या दी जाती थी धमकी नहीं है बेसिकली ऐसे गर्लफ्रेंड तरीके प्रटन करके इनको ट्रैप करते हैं और जो प्रवीण मिश्रा है उनको लगा कि सही में वो चंडीगढ़ के पंजाबी गर्ल हैं और देखने में ठीक ठाक लगती है इसलिए उसने ही मतलब और एडवांस किया कि गर्लफ्रेंड बनाएगी इवन शादी कर सकते ऐसे भी मैसेज किए हुए तो देर टेक ऑफ देट और जो फोटोज़ हैं ज़रूरत नहीं वही फ़ोटो तो लेडी बात करती होगी बिकॉज ओनली वॉइस मैसेजेस व्हाट्सएप मैसेजेस आते हैं तो एक्चुअली जो फोटो भेजे सही में वो लेडी है वो हमें अभी वेरीफाई करना बाकी है